सो हाय गाइस, दिस इज श्याम एंड यू आर वाचिंग टेक्निकल श्याम यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हमिंग प्रॉब्लम के ऊपर। दोस्तों, आप में से काफ़ी सब्सक्राइबर ने कमेंट करके मुझसे पूछा कि हमिंग प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हमिंग प्रॉब्लम आती कैसे है। तो दोस्तों, हमिंग प्रॉब्लम हमारा जब ग्राउंड अच्छे से एक दूसरे से अटैच नहीं होता तब हमिंग प्रॉब्लम आती है। दोस्तों, जब एम्पलीफायर हमारा होता है उसके अंदर इनपुट के लिए 3 वायर्स होते हैं, उनमें से एक राइट चैनल और एक लेफ्ट चैनल का होता है और एक बीच वाला ग्राउंड का होता है। तो दोस्तों, जब हम ग्राउंड से नहीं जोड़ते तो हमिंग प्रॉब्लम आती है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको प्रैक्टिकल तो करके नहीं दिखा पाऊंगा, लेकिन आपको बता जरूर दूंगा जिससे कि आगे आपको हमिंग की साउंड प्रॉब्लम ना आए। तो दोस्तों, चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोस्तों, मान लो इस हाथ में मेरे एक एम्पलीफायर है और इस हाथ में जो आउटपुट जिससे हम आउटपुट देते हैं वो ऑक्स केबल भी हो सकती है या फिर वो ब्लूटूथ मॉड्यूल भी हो सकता है। दोस्तों, दोनों के अंदर 3-3 वायर होते हैं और तीनों वायर को हम अटैच करते हैं तब जाके हम उसके अंदर वॉल्यूम कंट्रोल भी लगा सकते हैं। लेकिन दोस्तों, होता क्या है, जब हमारा दोनों का ग्राउंड आपस में अटैच नहीं होता तो दोस्तों हमिंग प्रॉब्लम आती है। या फिर जो वॉल्यूम होता है, वॉल्यूम के अंदर 2 पिन होती है, सिंगल चैनल में 1 पिन होता है ग्राउंड का और डबल चैनल में 2 पिन होता है ग्राउंड का। तो दोस्तों, होता क्या है, जब हम किट के अंदर से वॉल्यूम अटैच करते हैं उस वक्त जो ग्राउंड का वायर होता है, वॉल्यूम के अंदर जो ग्राउंड होता है उसके अंदर नहीं लगता है, जिस वजह से हमिंग प्रॉब्लम आती है। हमिंग प्रॉब्लम दोस्तों और वजह से भी आ सकती है, जैसे कि अगर वहाँ पे जो ग्राउंड है वहाँ कोई और सा वायर टच हो रहा है तभी भी हमिंग प्रॉब्लम आती है। दोस्तों, आपने देखा होगा जब भी हम जहाँ पे इनपुट देते हैं अगर उसके अंदर पावर सप्लाई देके अगर वहाँ पे उंगली टच करें तो हमिंग की आवाज़ आती है। दोस्तों, ग्राउंड से ग्राउंड को बिल्कुल अच्छे से, जैसे आप दूसरी किट लगा रहे हो, बहुत जने बेस ट्रेबल की किट लगाते हैं क्योंकि एम्पलीफायर में जो किट होती है उससे बेस ट्रेबल अच्छा नहीं आता, तो लोग क्या करते हैं उसको रिप्लेस करके वहाँ अच्छा सा बेस ट्रेबल लगाते हैं। तो दोस्तों, ग्राउंड के कनेक्शन हमेशा मैटर करता है। आपको जो भी किट आप उसके साथ कनेक्ट कर रहे हो, चाहे वो कोई सी भी किट हो, लेकिन जो दोनों किट का ग्राउंड है वो एक दूसरे से अटैच होना चाहिए। दोस्तों, 3 पिन इसके हैं, 3 पिन इसके हैं, दोनों का ग्राउंड पहले आपको एक दूसरे से अटैच करना है। फिर ये जो लेफ्ट चैनल का और राइट चैनल का जो वायर है उसको एक दूसरे से कनेक्ट करना है। दोस्तों, आगे की वीडियो में जब मैं दिल्ली पहुंच जाऊंगा तो वहां मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा जिससे आपको और ज़्यादा समझ में आया होगा। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।